कभी आपकी ज़िंदगी ने तो कभी मेरे एहसास ने और कभी कभी ज़िंदगी के हर एक एहसास ने खुद को एहसास ए ज़िंदगी की वजह बता दी। ज़िंदगी का पहला एहसास है पहेली, चलती रही और भीड़ में लिपट गई और थमी तो अकेले ही मजबूत बन गई, झुकी ऐसे की नज़रों की कतार बन गई और थमी तो चेहरे की महक गुलाब बन गई, हंसी तो माहौल का शबाब बन गई और रूठी तो किसी के दिल का रुबाब बन गई, शब्द निकले तो हर कोना गजल बन गई और शांत बैठी तो महल भी चार दीवार बन गई, उम्र निकली तो सीने के बोझ का माप बन गई और हां बोला तो किसी के सिंदूर का जवाब बन गई, शहर ऐसा मिला कि मैं तो नवाब बन गई और दूर ऐसी गई कि वापस आने का ख्वाब बन गई, समय आया तो मैं रिवाज बन गई और फिर 2 से 3 का आगाज बन गई, उठी तो घर का साज बन गई और वक्त के बाद फिर कामकाज बन गई, शाम के मैदान में आज मेरी एक सहेली बन गई और वापस मुड़ के देखा तो वो भी मेरे ही जैसी एक और पहेली बन गई। जिंदगी का दूसरा एहसास है बलात्कार, बड़ा दर्द होता है सुन के मुझे। यूं उचक के उठे के कोख से जमीन हो गए, हुआ जो दर्द तो सिलबट्टों के बीच हो गए, कम जो पढ़े लिखे तो बेवजह हर रात शरीर हो गए, हुआ जो दर्द तो हर किसी के सौदा ए हीर हो गए, अकेले चले रात में तो खेलने का खिलौना हो गए, हुआ जो दर्द तो मौत का कोना हो गए, दफ्तर आलीशान मिला तो दरवाजे की भीड़ हो गए, हुआ जो दर्द तो तबादले गंभीर हो गए, कपड़े जरा गिरे तो नुमाइश के तकाजे हो गए, हुआ जो दर्द तो कस्बी के समान हो गए, मधुशाला कभी पहुंचे तो साथी बड़े मजेदार हो गए, हुआ जो दर्द तो बदतमीज सरे आम हो गए, बिना खौफ के ना जाने कितने ही बलात्कार हो गए, हुआ जो दर्द तो उतने ही गर्भपात हो गए। जिंदगी का तीसरा एहसास है मोमबत्ती, कह गए लोग कि मैं तो जरा अकड़ में खड़ा हूं, ना समझा कोई कि मैं तो बहुत सफेद पड़ा हूं, कह गए लोग कि मैं तो बस मोम के मोह से मरा हूं, ना समझा कोई कि मैं तो सिर्फ एक धागे के लिए बना हूं, कह गए लोग कि मैं तो हर महल में सजता हूं, ना समझा कोई कि मैं तो हर गली में बिकता हूं, कह गए लोग कि मैं तो आग का दरिया बहा हूं, ना समझा कोई कि मैं तो सिर्फ एक चिंगारी से जला हूं, कह गए लोग कि मैं तो हर दीवार का सजदा हूं, ना समझा कोई कि मैं तो हर कोने से उखड़ा हूं, कह गए लोग कि अब तो मेरा बादल बरस गया, अब तो तू गगन से जमीन बन गया, एक ही पल में मोमबत्ती की तरह जितना जला उतना ही पिघल गया। थैंक यू एवरीवन।